हम सब यौन करते हैं, पर कभी सोचा है हम यौन क्यों करते हैं? जब हम थक जाते हैं, बोर हो जाते हैं, हमें ज़्यादा फ्रेश ऑक्सीजन नहीं मिलती, तब ब्रेन को एक्स्ट्रा ऑक्सीजन चाहिए होती है। यौन करने से हम एक डीप ब्रीथ लेते हैं, जिससे फ्रेश ऑक्सीजन बॉडी में जाती है और ब्रेन थोड़ा कूल हो जाता है, जिससे हम थोड़ा अलर्ट फील करते हैं। और हाँ, यौनिक कंटेजियस होता है। किसी को यौन करते देख के हम भी यौन कर देते हैं। ये होता है बिकॉज ऑफ आवर मिरर न्यूरॉन्स। सो नेक्स्ट टाइम जब यौन आए, समझ जाओ बॉडी बोल रही है थोड़ा रिलैक्स हो जाओ।